Hello friends, my name is Mudassir Manzoor and I welcome you all in this new initiative of Target Computer Awareness that is going to help you in banking, SSC, GK, SSB, UGC NET, Police, Railway and in other state level recruitment exams. And here you can see some special features of this series. It include chapter wise discussion in notes forum, chapter wise question bank with each chapter wise collection of previous year questions including with 5 practice sets. So this is going to be most important section for you people that will help you in bank PU, clerk, SSC, GK, SSB, UGC NET, Police, Railway and in other state level exams. And through this entire series we are going to cover almost all the syllabus. और मैं स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो रिवाइज करें each chapter each part at least twice and they can also practice MCQs, PYQs as well before their examination. इसके अलावा मैं आपको ऑल्सो बता दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं ऑन दी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एंड फॉर PDF यू कैन ज्वाइन द टेलीग्राम ग्रुप। अदरवाइज अगर आपको कोई क्वायरी डाउट या अगर आपको स्टडी मटेरियल ज़रूरत हो देन आप मुझे ऑल्सो मेल कर सकते हैं ऑन दिस ईमेल। और हमने ऑलरेडी कंप्लीट किया है पार्ट 1 and 2 of this chapter in which we had discussed certain topics that are important from your exam point of view. अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा, वीडियोस आर अवेलेबल देयर, आप जाके उन वीडियोस को ऑल्सो देख सकते हैं। एंड टुडे दिस विल बी आवर पार्ट 3 ऑफ दिस चैप्टर एंड टॉपिक जो कि आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दैट आर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एंड 3D प्रिंटिंग एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। सो लेट्स स्टार्ट विदाउट एनी फर्दर डिले ऑफ टाइम। फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी? जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट इज़ ए डिजिटल सिस्टम जिसको स्पेसिफिकली यूज़ किया जाता है फॉर रिकॉर्डिंग इंफॉर्मेशन जिसको फर्दर जो कि फर्दर शेयर की जाती हैं अक्रॉस नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर्स। एंड ये जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट स्टोर्स आवर डेटा और इंफॉर्मेशन इन ब्लॉक्स और ये जो ब्लॉक्स हैं ये हमें लिंक्ड कनेक्टेड देखने को मिलते हैं टुगेदर इन ए चेन फॉर्म। एंड वंस इंफॉर्मेशन जो है जब उसको ऐड किया जाता है इन ब्लॉकचेन उसको फर्दर चेंज या डिलीट नहीं किया जा सकता है विदाउट ऑल्टरिंग ऑल अदर ब्लॉक्स विच कीप्स आवर डेटा एंड इंफॉर्मेशन मोर सिक्योर, ट्रांसपेरेंट एंड टेम्पर प्रूफ। सो ये जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट इज़ लाइक ए शेयर्ड डिजिटल बुक जिसको जो कि स्टोर या जो कि कॉपी करते हैं हमारी इंफॉर्मेशन को अक्रॉस मनी कंप्यूटर्स जहाँ एवरी इंडिविजुअल जो है दे कैन सी और दे कैन verify entries but they cannot erase or they cannot change past records which makes it very safe and trustworthy। ठीक है। some key features जो है blockchain technology के that include first जो है that is decentralization। in blockchain technology there is not any single authority like a bank or company that can control the data बट रादर हियर जो इन्फॉर्मेशन है उसको स्टोर किया जाता है अक्रॉस मनी कंप्यूटर्स एज आई मेंशनड दैट वी कॉल्ड एज नोड्स जो कि टुगेदर वर्क करता है टू वेरीफाई एंड स्टोर ट्रांजैक्शंस विच मेक्स दिस सिस्टम मोर ट्रांसपेरेंट, सिक्योर एंड लेस प्रोन टू फेलियर और करप्शन। सेकेंड जो है सेकेंड इज ट्रांसपेरेंसी। इन ए पब्लिक ब्लॉकचेन विच इज़ अ टाइप ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी उसमें क्या होता है कि सभी पार्टिसिपेंट्स जो हैं दे कैन व्यू, दे कैन रिकॉर्ड दियर ट्रांजैक्शंस मीन्स एवरी इंडिविजुअल जो है दे कैन वेरीफाई, दे कैन ट्रैक दियर डेटा विच मेक्स दिस सिस्टम मोर ओपन एंड ट्रस्टवर्दी। सो नो सिंगल पर्सन जो है they cannot secretly alter information which further builds trust among users। थर्ड जो है थर्ड इज इम्यूटेबिलिटी। एज आई मैंशनड वंस जो ट्रांजैक्शन या जो डेटा इंफॉर्मेशन जो है उसको रिकॉर्ड किया जाता है इन द ब्लॉकचेन उसको फर्दर चेंज, एडिट या डिलीट नहीं किया जा सकता है। सो दैट आल्सो मीन्स कि जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट मेक्स आवर डेटा permanent and temper proof which ensures trust and security because no one can secretly modify past records। फोर्थ जो है फोर इज सिक्योरिटी। इन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से भी जो डेटा होता है उसको प्रोटेक्ट किया जाता है थ्रू इनक्रिप्शन एंड ईच ब्लॉक जो होता है इन ब्लॉकचेन वो हमें लिंक्ड देखने को मिलता है टू अदर ब्लॉक्स
through using cryptographic hashes, which makes it extremely difficult for hackers to alter information, and which also makes sure that कि जो हमारी transactions हैं they should remain safe, private and trustworthy. फिफ्थ और consensus mechanisms. Consensus mechanisms जो है these are basically the rules और methods जिनको use किया जाता है in blockchain network to agree or to agree on which transactions are valid. Like before a new block जो है that is added, multiple computes या जो nodes होते हैं they first verify and approve it. एंड एग्जाम्पल जो है कंसेंसस मैकेनिज्म के दैट इंक्लूड्स प्रूफ ऑफ वर्क. इसमें जो कंप्यूट्स होते हैं दी सॉल्व कम्प्लेक्स पजल्स टू वैलिडेट ट्रांजैक्शंस एंड इसको स्पेशली यूज़ किया जाता है इन द बिटकॉइन. नेक्स्ट जो है नेक्स्ट इज प्रूफ ऑफ स्टेक. इन प्रूफ ऑफ स्टेक जो वैलिडेटर्स हैं उनको चूज़ किया जाता है बेस्ड ऑन हाउ मच क्रिप्टो करेंसी दे होल्ड एंड हाउ मच दे आर विलिंग टू स्टैक एज कोलेटरल. ठीक है. नाउ जो स्ट्रक्चर है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का दैट इंक्लूड्स ब्लॉक. जो ब्लॉक है इट इज़ बेसिकली अ डिजिटल कंटेनर जो कि स्टोर करते हैं important information को such as data like transaction details of sender, receiver and amount, stamp that is when the block was created, and the hash of previous block that is a unique code linking to the one before. So ये जो connection है blocks का through hashes it form a secure and continuous change. That's why it's called as blockchain technology. Next जो है next is chain. As I told you कि जो chain है it is formed when each block जो है they securely link or they securely connect to the previous block through using a unique hash. And this basically creates a chronological sequence of blocks like digital timeline जहाँ every new block जो होता है that depends on one block before it. So because of this linking it becomes impossible for users to change or to remove any block without altering the entire chain. Thus it maintains security and trust in the system. Next जो है next is node. As I mentioned कि जो node है it is any computer that is basically connected to the blockchain network जो कि store और जो कि maintain करते हैं complete और partial copy of the blockchain. और ये जो nodes हैं these nodes basically help us to verify records and to share transactions to keep the system accurate and secure. ठीक है. इसके अलावा देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी. दीज इंक्लूड फर्स्ट जो है दैट इज़ पब्लिक ब्लॉकचेन. ये जो टाइप है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इट इज़ ओपन टू एनीवन मीन्स एनी इंडिविजुअल जो है दे कैन रीड दे कैन राइट और दे कैन पार्टिसिपेट इन दिस नेटवर्क. लाइक फॉर एग्जांपल अगर हम बिटकॉइन या एथेरियम की बात करें ये जो पब्लिक ब्लॉकचेन्स हैं या ये जो बिटकॉइन या इथेरियम है दे आर फुली डिसेंट्रलाइज्ड दे आर ट्रांसपेरेंट एंड दे आर मोर सिक्योर जहाँ एनी इंडिविजुअल जो है ही कैन ज्वाइन और ही कैन व्यू देयर ट्रांजैक्शंस. सेकंड जो है सेकंड इज प्राइवेट ब्लॉकचेन. ये जो टाइप है ब्लॉकचेन का यह हमें रिस्ट्रिक्टेड देखने को मिलते हैं टू स्पेसिफिक मतलब इसको स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन या सिंगल ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल करती हैं जो कि जिसको स्पेशली यूज़ किया जाता है इन बिजनेसेस एंड एंटरप्राइजेस फॉर इंटरनल प्रोसेसेस. और यह हमें आल्सो मोर फास्टर एफिशिएंट देन देखने को मिलते हैं पब्लिक ब्लॉकचेन बिकॉज इसको खाली कंट्रोल करते हैं ओनली ऑथराइज्ड पार्टिसिपेंट्स. थर्ड जो है थर्ड इज़ कंसोर्टियम ब्लॉकचेन. ये जो टाइप है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इसको मैनेज करते हैं ग्रुप ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस रादर देन ए सिंगल एंटिटी एंड इसको कॉमनली यूज़ किया जाता है इन बैंकिंग नेटवर्क सप्लाई चेन सिस्टम्स एंड इंडस्ट्री कोलैबोरेशन. एंड यह हमें पार्शियली डिसेंट्रलाइज्ड देखने को मिलती हैं जिसको कंट्रोल करते हैं पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन विथ शेयर्ड कंट्रोल एंड फास्टर ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग अमंग इट्स ट्रस्टेड मेंबर्स. ठीक है. इसके अलावा देयर आर वेरियस एप्लीकेशंस और यूजेस ऑफ ब्लॉकचेन. दीज इंक्लूड फर्स्ट जो है दैट इज क्रिप्टो करेंसीज. क्रिप्टो करेंसीज की अगर हम बात करें लाइक बिटकॉइन एथेरियम एंड अदर्स
They also use blockchain to record and to verify transactions securely without any central authority. और ये हमें मोर डिसेंट्रलाइज, ट्रांसपेरेंट एंड टेम्पर प्रूफ देखने को मिलते हैं, टेम्पर प्रूफ डिजिटल मनी सिस्टम्स देखने को मिलते हैं। सेकंड जो है, सेकंड इज इन फाइनेंस। लाइक जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इसको ऑल्सो यूज़ किया जाता है इन फाइनेंशियल सर्विसेज, जो कि इम्प्रूव करते हैं फाइनेंशियल सर्विसेज को बाय एनेबलिंग क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स, फ्रॉड प्रोटेक्शन एंड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स। थर्ड जो है, थर्ड इज इन सप्लाई चेन मैनेजमेंट। लाइक जो ब्लॉकचेन है इट अलाउ बिजनेसेस टू ट्रैक देयर प्रोडक्ट्स फ्रॉम ओरिजिन टू डिलीवरी, जो कि प्रोवाइड करते हैं ट्रांसपेरेंसी, ट्रेसिबिलिटी एंड ट्रस्ट एट एवरी स्टेप, which also ensures food safety by tracing the journey of produce from farm to store. फोर जो है, फोर इज इन हेल्थ केयर। लाइक जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट आल्सो एनेबल्स सिक्योर स्टोरेज एंड शेयरिंग ऑफ मेडिकल रिकॉर्ड्स अक्रॉस हॉस्पिटल्स, क्लिनिक्स एंड प्रोवाइडर्स, जो कि प्रोटेक्ट करते हैं पेशेंट की प्राइवेसी को एंड जो कि आल्सो मेंटेन करते हैं डेटा इंटीग्रिटी को, एंड जो कि आल्सो अलाउ करती हैं ऑथराइज्ड यूजर्स को एक्सेस, जो कि उनको प्रोवाइड करते हैं एक्सेस टू दियर मेडिकल हिस्ट्री व्हेन एवर नीडेड। फिफ्थ जो है, फिफ्थ इज इन वोटिंग सिस्टम। लाइक जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट आल्सो मेक इलेक्शन स्मूथ, सिक्योर, ट्रांसपेरेंट एंड टेम्पर प्रूफ, which further prevents fraud and make sure that कि जो voters हैं they should be accurately recorded or verified, which also allow voters to confirm that कि उनके जो voters हैं they were counted without compromising their privacy. सिक्स जो है, सिक्स इज इन रियल एस्टेट। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है इट आल्सो स्ट्रीमलाइन प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शंस एंड इट आल्सो transactions and record keeping by securely storing ownership and transaction records, which further reduces the paperwork, that prevents fraud and that also speeds up buying, selling and layering processes. सेवन जो है, सेवन इज इन आइडेंटिटी मैनेजमेंट। लाइक जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट आल्सो अलाउज फॉर सिक्योर वेरिफिकेशन ऑफ आइडेंटिटीज बाय रिड्यूसिंग द रिस्क ऑफ आइडेंटिटी थेफ्ट एंड फ्रॉड। लाइक जो इंडिविजुअल्स हैं दे कैन कंट्रोल देयर पर्सनल इंफॉर्मेशन, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं दे कैन ऑथेंटिकेट देयर आइडेंटिटीज रिलायबली विदाउट डिपेंडिंग ऑन द सेंट्रलाइज्ड डेटाबेसेस। ठीक है, इसके अलावा देयर आर वेरियस बेनिफिट्स ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। दीज इंक्लूड एनहेंस्ड सिक्योरिटी। लाइक जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इट यूजेस इंक्रिप्शन, क्रिप्टोग्राफिक हैशेस एंड डिसेंट्रलाइज्ड स्टोरेज टू मेक डेटा टेम्पर प्रूफ एंड हाईली सिक्योर, सच एज जो ट्रांजैक्शंस होती हैं ऑन बिटकॉइन और एथेरियम उनको ऑल्टर, उनको चेंज नहीं किया जा सकता है वंस रिकॉर्ड, विच फर्दर प्रोटेक्ट्स अगेंस्ट फ्रॉड एंड हैकिंग। देन ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी, लाइक इन पब्लिक ब्लॉकचेन की अगर हम बात करें उसमें सभी पार्टिसिपेंट जो होते हैं दे कैन व्यू, दे कैन वेरीफाई देयर ट्रांजैक्शंस, विच मेक्स दीज सिस्टम्स मोर ओपन एंड ट्रस्टवर्दी, सच एज एवरी इंडिविजुअल जो है ही कैन ट्रैक बिटकॉइन ट्रांजैक्शंस, which further reduces the chance of hidden or fraudulent activity. Then reduced costs, जो blockchain technology है it also eliminates the need of middlemen in transactions, cutting fees and processing costs. Like direct peer-to-peer payment या smart contract जो है they removes the need for banks or brokers, which ultimately saves our time and money. Then faster transactions, जो blockchain technology है it also enables quicker processing of transactions, that is by removing the intermediaries and by using automated verification like cross-border payments that normally takes days to complete, but now they are to be completed in minutes by using blockchain technology. Then improved traceability, जो blockchain technology है it also allow every transaction or product movement, जो है these transactions या जो product movements हैं they should be recorded or they should be tracked from start to finish. Like for example in supply chains, food या medicine की अगर हम बात करें इनको ट्रेस किया जा सकता है फ्रॉम origin to customer, which ensures safety and accountability. ठीक है,
इसके अलावा देयर आर वेरियस चैलेंजेस दैट ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी फेसेस दैट इंक्लूड्स स्केलेबिलिटी इश्यूज। कई ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज जो हैं, स्पेशली अगर हम पब्लिक वंस की बात करें लाइक बिटकॉइन, दे प्रोसेस transactions slowly as the network grows, which basically limits the number of transactions per second, which further causes the delays and higher fees during peak usage. Then high energy use, जो blockchains हैं, they also use proof of work like bitcoin, जिसके लिए ज़रूरत पड़ती है मैसिव और ह्यूज कंप्यूटेशनल पावर की, जो कि कंज्यूम करती हैं लार्ज अमाउंट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो दैट्स वाई इट हैज़ एन एनवायरमेंटल कंसर्न्स एंड हाई ऑपरेशनल कॉस्ट्स. देन रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी, लाइक जो ब्लॉकचेन या जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, दे फेस अनक्लियर और इवॉल्विंग लॉज एंड रेगुलेशंस इन मनी कंट्रीज, which can create a legal risk for businesses and users, and that also affects the adoption and innovation. Then complexity and cost of implementation. To set up and to maintain a blockchain system, it can be technically complex and it can be also very expensive, जिसके लिए ज़रूरत पड़ती है स्किल्ड डेवलपर्स या स्पेशलाइज्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की या सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट की, which can be a barrier for various businesses. Then data privacy concerns in पब्लिक ब्लॉकचेन्स की अगर हम बात करें, जो ट्रांजैक्शन डिटेल्स होती हैं, दे आर विजिबल टू एवरीवन, दैट कैन एक्सपोज द सेंसिटिव इंफॉर्मेशन. सो बैलेंसिंग transparency with privacy, it is also a challenging task, especially for personal और confidential data. ठीक है. Now जो फ्यूचर है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का, that is integration with AI and IoT. Blockchain technology and will in future work with artificial intelligence and IoT, that is Internet of Things, to create smarter and automated systems. Like जो AI है, it can analyze data from IoT devices recorded on a blockchain to make real-time decisions such as optimizing supply chain or energy usage more efficient. Then decentralized finance, जो blockchain technology है, it also enables financial services without traditional bankers, जो कि allow करते हैं participants को to lend, to borrow and to trade and also to earn interests directly using smart contracts such as platforms like Uniswap और AAV, जो कि allow करती है users को to perform banking activities securely and transparently on the blockchain. Then wider adoption, like जो blockchain है, is expected to be more used in future in education, law and governance, that will further improve the transparency, security and efficiency. Then eco-friendly blockchains, like जो new blockchain systems हैं, they are adapting now more sustainable consensus methods like proof of stake to reduce energy consumption and environmental impact. Then Web3 जो है, it is basically a decentralized internet powered by a blockchain, जहाँ users जो है, they can own their data, they can interact directly with their intermediaries, and they can also participate in digital economies that will give users more control and transparency. ठीक है. ओवरऑल अगर हम देखें, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, it is changing the industries now by providing secure, transparent and more effective methods to record, share and to manage your data, which improves the trust, reduces fraud, speeds of transactions and enables a new application in finance, supply chain, healthcare, governance and more. However, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, it is still in developing stage and इसका हमें enormous potential देखने को मिलता है, that will further transform the finance, communication, governance by enabling secure, decentralized and transparent system that could potentially reshape how industries and societies operate. I hope ये आपको clear हुआ होगा. Now हमारा जो next topic है, that is 3D printing और additive manufacturing. Now what is it? 3D printing जो है, it is also known as additive manufacturing and it is basically a technology जिसको specifically use किया जाता है to create objects layer by layer
from various materials like plastic, metal, or resin. That is by following a digital 3D design. So instead of cutting or molding material, it basically adds material gradually to create the final object. And unlike traditional manufacturing, which basically removes the material to shape an object, जो 3D printing है, it create objects from the bottom up by adding material layer by layer, which makes it more flexible, precise and efficient for complex designs. ठीक है. एंड हियर इज हाउ इट वर्क स्टेप बाय स्टेप. लाइक फर्स्ट स्टेप जो है दैट इज डिज़ाइन. जो 3D मॉडल होता है एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का, उसको क्रिएट किया जाता है थ्रू कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन सॉफ्टवेयर. एंड ये जो डिजिटल सॉफ्टवेयर या जो ये ब्लूप्रिंट है, इट बेसिकली गाइड्स द 3D प्रिंटर ऑन इट्स शेप, डायमेंशंस एंड डिटेल्स ऑफ द ऑब्जेक्ट दैट इज टू बी प्रिंटेड. सेकंड जो है, सेकंड इज स्लाइसिंग. जो 3D मॉडल या जो ऑब्जेक्ट होता है उसको डिवाइड किया जाता है इनटू वेरी थिन हॉरिजॉन्टल लेयर्स बाय यूजिंग स्लाइसिंग सॉफ्टवेयर. और ये जो लेयर्स हैं, दीज लेयर्स एक्ट एज अ स्टेप बाय स्टेप गाइड फॉर द प्रिंटर टू बिल्ड द ऑब्जेक्ट लेयर बाय लेयर एक्यूरेटली. थर्ड स्टेप जो है, थर्ड इज प्रिंटिंग. 3D प्रिंटिंग जो है, प्रिंटर जो है इट ऑल्सो एड मटेरियल लेयर बाय लेयर, दैट इज बाई फॉलोइंग द स्लाइस्ड मॉडल, जो कि ग्रेजुअली बिल्ड करते हैं फिजिकल ऑब्जेक्ट को फ्रॉम द बेसअप. एंड मटेरियल्स जो कि यूज़ किए जाते हैं फॉर इट दैट इंक्लूड्स प्लास्टिक्स, मेटल्स, रेसिन्स एंड इवन फूड एंड बायोलॉजिकल सब्सटेंसेस. ठीक है. फोर जो है, फोर इज पोस्ट प्रोसेसिंग. आफ्टर प्रिंटिंग जो ऑब्जेक्ट है उसको फिनिश किया जाता है, मीन्स उसको दैट बेसिकली नीड्स फिनिशिंग टचेस, लाइक उसको क्लीन किया जाता है, उसको पॉलिश, क्योर और उसको पेंट किया जाता है टू अचीव द डिजायर्ड अपीयरेंस, स्ट्रेंथ एंड इट इज फंक्शनलिटी. ठीक है. एंड सम कॉमन 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजीज जो है दैट इंक्लूड्स, फर्स्ट जो है दैट इज फ्यूज्ड डिस्पोजिशन मॉडलिंग. जो फ्यूज्ड डिस्पोजिशन मॉडलिंग है, इट इज़ द मोस्ट वाइडली यूज्ड 3D प्रिंटिंग मेथड, जिसमें प्लास्टिक फिलामेंट जो है उसको मेल्ट किया जाता है पहले, देन उसको डिपॉजिट किया जाता है लेयर बाय लेयर टू फॉर्म द ऑब्जेक्ट. और ये हमें मोर अफोर्डेबल, इजी टू यूज़ देखने को मिलता है एंड ऑल्सो सूटेबल देखने को मिलता है फॉर प्रोटोटाइप्स एंड बेसिक पार्ट्स. सेकेंड जो है, सेकेंड इज स्टीरियोलिथोग्राफी. ये जो टेक्नोलॉजी है, दिस टेक्नोलॉजी बेसिकली यूजेस लिक्विड रेसिन, जिसको हार्डन किया जाता है, जिसको स्ट्रॉन्ग किया जाता है बाय मेकिंग यूवी लाइट लेयर बाय लेयर, जिसको बेसिकली यूज़ किया जाता है टू प्रोड्यूस हाईली डिटेल्ड एंड स्मूथ ऑब्जेक्ट्स, जो कि हमें ऑल्सो आइडियल देखने को मिलते हैं फॉर प्रोटोटाइप्स, ज्वेलरी एंड डेंटल मॉडल्स. थर्ड जो है, थर्ड इज सिलेक्टिव लेयर सिंटरिंग. ये जो टेक्नोलॉजी है, दिस टेक्नोलॉजी बेसिकली यूजेस लेजर टू फ्यूज पाउडर्ड मटेरियल्स लाइक प्लास्टिक, मेटल और सिरेमिक लेयर बाय लेयर, जिसको यूज़ किया जाता है टू क्रिएट स्ट्रॉन्ग, ड्यूरेबल एंड कम्प्लेक्स पार्ट्स विदाउट द नीड फॉर सपोर्ट स्ट्रक्चर्स. फोर्थ जो है, फोर इज डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग. डिजिटल light processing जो है, it is basically similar to the stereolithography, but instead of laser it basically uses a digital projector to cure liquid resin layer by layer. और ये हमें also more faster than देखने को मिलती है SLA, and it also produces highly detailed objects with smoother surfaces. फिफ्थ जो है, फिफ्थ is direct metal laser sintering. ये जो टेक्नोलॉजी है, दिस टेक्नोलॉजी यूजेस लेजर टू फ्यूज मेटल पाउडर लेयर बाय लेयर टू क्रिएट मेटल पार्ट्स, एंड इसको कॉमनली यूज़ किया जाता है इन एरोस्पेस, ऑटोमोटिव एंड इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग फॉर प्रोड्यूसिंग स्ट्रॉन्ग, प्रिसाइज एंड कम्प्लेक्स मेटल कंपोनेंट्स. एंड सम कॉमन मटेरियल्स जो हैं दैट आर यूज्ड इन 3D प्रिंटिंग दैट इंक्लूड्स, एज आई मेंशन, प्लास्टिक. Some common plastics जो हैं that are used in 3D printing that includes ABS, that is acrylonitrile butadiene sterline, जो कि हमें मोर स्ट्रॉन्ग एंड ड्यूरेबल देखने को मिलता है, जिसको यूज़ किया जाता है फॉर प्रोटोटाइप्स एंड
functional parts. Similarly, PLA, that is polylactic acid, जो कि हमें biodegradable component and easy to print देखने को मिलता है. That is also ideal for beginners and models. Similarly, अगर हम नायलॉन की बात करते हैं, it is also more flexible and tough, जो कि हमें often suitable देखने को मिलता है for mechanical parts and functional prototypes. Then resins जो हैं, resins are also used in stereolithography, especially they are used in this, and they are also used in digital light processing 3D printing to create highly detailed and smoother objects that जिनको commonly use किया जाता है in jewelry, dental models, miniatures and prototypes that requires fine precision. Then metals, common metals जो है, they are also used in 3D printing, including titanium, aluminum and steel, and इनको commonly use किया जाता है in aerospace, automotive, medical implants and industrial parts that require strength, durability and precision. Then ceramics जो है, they are also used in 3D printing to create heat resistant, durable and decorative objects, and इनको commonly use किया जाता है in engineering components, dental implants, art and high temperature industrial parts. Then biomaterials जो है, these are the special printable 3D printable materials जिनको use किया जाता है for medical and biological purposes, and इनको commonly use किया जाता है in printing tissues, organs, implants, prosthetics, especially for research, surgery planning or for regenerative medicine. ठीक है. And some common application or we can say uses of 3D printing जो है, that includes first जो है, that is in health care, like जो 3D printing है या allow करती है doctors या medical professionals को for the creation of custom medical solutions such as prosthetics that are basically the artificial limbs made to perfectly fit a patient. Then dental implants including personalized crowns, bridges and braces, and also organ models, that is the accurate replicas of, or we can say copy of organs for doctors to plan surgeries or to practice procedures safely. सेकेंड जो है, सेकेंड इन एरोस्पेस एंड ऑटोमेटिव, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, इसको यूज़ किया जाता है टू क्रिएट लाइट वेट, स्ट्रॉन्ग एंड कम्प्लेक्स पार्ट्स फॉर व्हीकल्स एंड एयरक्राफ्ट्स, इंक्लूडिंग लाइट वेट पार्ट्स, प्रोटोटाइप्स एंड इंजन कंपोनेंट्स. थर्ड जो है, थर्ड इज इन आर्किटेक्चर एंड कंस्ट्रक्शन, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, इसको यूज़ किया जाता है टू क्रिएट फिजिकल स्ट्रक्चर्स from designers including building models for planning and presentation and full scale houses. Four जो है, four is in education, like जो 3D printing है, इसको also use किया जाता है to create various tools including teaching aids like molecules, anatomy or historical artifacts, as well as also used in science and design projects जो कि help करते हैं students को to visualize and to interact with the complex concepts. फिफ्थ जो है, फिफ्थ इज इन फैशन एंड ज्वेलरी, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, इट आल्सो enables unique personalized designs and faster creation of products including custom design and rapid prototyping. सिक्स जो है, सिक्स इज इन फूड इंडस्ट्री, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, इट आल्सो allow chefs and food manufacturers to create intricate custom edible items such as chocolates and other edible creations. ठीक है. एंड सम कॉमन बेनिफिट्स जो है 3D प्रिंटिंग के, दैट इंक्लूड्स रैपिड प्रोटोटाइपिंग, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, ये अलाउ करते हैं डिज़ाइनर्स, इंजीनियर्स को टू क्विकली turn their ideas into physical models, which further reduces the time from concept to product. Then customization, like जो 3D printing है, it also enables the creation of products, that makes the creation of products possible, that is specifically tailors or that specifically fits to the individual needs or preferences. Then reduced waste, like जो 3D printing है, ये हमें
एडिटिव देखने को मिलते हैं, मीन्स इसके लिए ज़रूरत पड़ती है मटेरियल की, मतलब स्पेसिफिक मटेरियल की, जिसको यूज़ किया जाता है टू बिल्ड ए पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, एंड अनलाइक ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग इट कट्स अवे एक्सेस वेस्ट। देन कम्प्लेक्स जियोमेट्रिक्स, जो 3D प्रिंटिंग है, इट कैन ऑल्सो प्रोड्यूस इंट्रिकेट एंड अनयूजुअल शेप्स, जो कि हमें डिफ़िकल्ट देखने को मिलती थी या जो कि इम्पॉसिबल थी क्रिएट करना विद ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग, इंक्लूडिंग लैटिस स्ट्रक्चर्स एंड इंटरनल चैनल्स एक्सेट्रा। देन ऑन डिमांड मैन्युफैक्चरिंग, लाइक जो 3D प्रिंटिंग है, ये अलाउ करते हैं ऑल्सो प्रोडक्ट्स को टू बी मेड एज नीडेड, जो कि रिड्यूस करते हैं नीड टू स्टोर लार्ज इन्वेंट्रीज। इसके अलावा देयर आर वेरियस चैलेंजेस दैट 3D प्रिंटिंग फेसेस, इंक्लूडिंग लिमिटेड मटेरियल्स, लाइक बहुत सारे मटेरियल्स जो हैं दैट आर यूज्ड फॉर 3D प्रिंटिंग, दे आर नॉट suitable फॉर इट because they limit the types of products that can be made from plastics, metals and resins. लाइक अगर हम मटेरियल्स की बात करें, प्लास्टिक, मेटल्स, रेसिन्स, ये जो मटेरियल्स हैं, दीज आर द कॉमन मटेरियल्स दैट आर यूज्ड इन 3D प्रिंटिंग, वाइल कई मटेरियल्स जो हैं दे लिमिट द टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स। लाइक अगर हम बात करें सेरेमिक्स या कंपोजिट्स की, दे मे बी डिफ़िकल्ट और दे मे बी एक्सपेंसिव टू प्रिंट। दैन स्पीड, जो 3D प्रिंटिंग है, ये हमें रिलेटिवली स्लोअर स्पीड देखने को मिलती है दैन ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग, विच बेसिकली मेक्स इट लेस सूटेबल फॉर लार्ज स्केल मास प्रोडक्शन, लाइक प्रिंटिंग hundreds of parts one by one. It will take much longer time than by using injection molding or stamping. Then cost, जो हाई क्वालिटी 3D प्रिंटर्स या जो स्पेशलाइज्ड मटेरियल्स हैं, दे कैन बी वेरी एक्सपेंसिव, विच मेक्स द initial investment and production of costs like industrial metal 3D printers or medical grade resins more higher. So they can cost thousands to hundreds of thousands of dollars. So ये जो specialized materials हैं, they are very expensive. Then structural integrity, like बहुत सारे 3D printed parts जो हैं, they may be weaker or they may be less durable than those made with the traditional methods, especially under heavy stress or high temperatures. Then regulations, strict regulations, laws जो हैं that are applied to 3D printed products, especially in medical, aerospace and safety critical industries like prosthetics, implants और aircraft components. So ये जो products हैं, these products must meet some standards or conditions before they can be used. So it can slow down their adoption and it can increase their costs. ठीक है। तो जो फ्यूचर है 3D प्रिंटिंग का, इट विल इंक्लूड बायो प्रिंटिंग। लाइक जो बायो प्रिंटिंग है, इट विल बेसिकली एम एट टू क्रिएट ह्यूमन टिश्यूज एंड ऑर्गन्स बाय यूजिंग 3D टेक्नोलॉजी, जिसको फर्दर यूज़ किया जाता है फॉर ऑर्गन ट्रांसप्लांट, regenerative medicine and drug testing, which reduces the dependency on donors and that also improves the patient outcomes. Then sustainable materials, जो यूज़ है इको फ्रेंडली या बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स का, दैट इज़ इंक्रीजिंग इन 3D प्रिंटिंग। लाइक जो PLEs हैं, they are made from the corn starch and recycled plastics जो है, अगर हम इनकी बात करें, they will further reduce the environmental impact and they will make manufacturing more sustainable. Then hybrid manufacturing, like जो हाइब्रिड मैन्युफैक्चरिंग है, इट विल फर्दर कंबाइन एडिटिव 3D प्रिंटिंग एंड subtractive milling and cutting techniques in order to create parts which will allow for high precision, complex design and improved strength. Then space exploration, जो 3D प्रिंटिंग है, इसको इन फ्यूचर यूज़ किया जाएगा also in creating such tools, equipments and also the habitats directly on the moon or Mars.
which will further reduce the need to transport materials from Earth, and it will also save the casters time for long duration space missions. Then mass customization, जो 3D printing head will also allow personalized products to that should be had to or to be manufactured on the large scale, like customized shoes, eyewear or phone cases, which will made it quickly to fit industrial preferences by combining efficiency with personalization. ठीक है, ओवरऑल अगर हम देखें जो 3D प्रिंटिंग है, it completely revolutionizing manufacturing by allowing objects to be designed and processed with greater flexibility, precision, and customization, which will further reduce the waste that speeds of prototyping, and that also enables complex designs by shaping the future of industries from healthcare to aerospace. और ये जो 3D प्रिंटिंग है इसके हमें ऑल्सो वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशंस देखने को मिलते हैं दैट वी हैड डिस्कस्ड, एंड इट कंटिन्यूसली टू इट कंटिन्यूसली एक्सपेंड इनटू वेरियस फील्ड्स जो कि ऑफर करते हैं न्यू इनोवेटिव सॉल्यूशंस, एंड दैट आल्सो ट्रांसफॉर्म्स हाउ वी कैन क्रिएट और हाउ वी कैन यूज द ऑब्जेक्ट्स. सो गाइस दैट्स इट फॉर टुडे. आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा. अगर कोई भी डाउट कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें या आप मुझे मेल कर सकते हैं ऑन दिस ईमेल, एंड यू कैन ऑल्सो फॉलो मी ऑन दी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, एंड फॉर PDF you can join the Telegram group. So that's it for today. I hope you find this video informative. Don't forget to share, like, and subscribe to Discipline Talk channel. Thank you for watching.